अरे बच्चों, ये क्या? अरे ये जंगली जानवर यहाँ क्या कर रहे हैं? इन्हें तो जंगल में होना चाहिए। ओ नो, ये क्या? इस खेत से आते हुए किसान को इन्हें तो रोक लिया। ओ नो, मुझे तो लगता है ये शेर, ये जंगली जानवर इस किसान को खा जाएंगे। ओ नो, ये तो बहुत गलत बात है। ओ किसान, तुम कैसे जाओगे घर अब? ओ हेल्प के लिए चिल्लाओ तुम, शायद तुम्हें कोई हेल्प मिल जाए। ओ नो, अभी तो इसका घर काफी दूर है। ओहो, अभी क्या होगा? मुझे तो बहुत डर लग रहा है। ये जंगली जानवर बड़े ही खतरनाक है, किसी आवाज निकाल रहे हैं। ओ नो, इसकी पिस्तल भी नीचे गिर गई। अब इस पिस्तल को ये कैसे उठाएगा? ओ नो नो नो, बाप रे बाप रे, अब क्या होगा? ये जंगली जानवर तो काफी करीब आ गए हैं, अब ये किसान को खा जाएंगे। चलो चलो। अरे ये क्या? इसने तो इस किसान के खरगोश और घोड़े को भी खा गया। ओहो, ये जानवर तो काफी खतरनाक है, इसका घर तो अभी काफी दूर है। ओहो, अब क्या होगा? बच्चों चलो चलो चलो, इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ओ नो, इस शेर को हम कैसे भगाएं? ओ नो, अरे ये तो बड़ा ही खतरनाक शेर, ये तो बहुत पास में आ गया। ओहो, अब क्या होगा? चलो चलो चलो, तुम दूर हटो। और नहीं, उस किसान को मत खाना। ओहो, कितना खतरनाक जानवर है ये। ओहो, अरे पीछे से भालू भी आ गया। ओहो, अब क्या होगा बच्चों? अरे ये तो शेरनी भी आ गई। ओ नो, कितना गलत हुआ ना इस किसान के साथ। क्या बात है बच्चों, ये तो बड़े ही खतरनाक जानवर है। ओहो, अरे ये पीछे से ट्रैक्टर आ गया। ओहो, लेकिन ट्रैक्टर में तो कोई है ही नहीं। मुझे लगता है कि इस लोगों ने शेर को देख के ट्रैक्टर वाले ने ट्रैक्टर छोड़कर भाग गया, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए, उसे इस किसान की मदद करना चाहिए था। ओहो, देखो इस किसान के बैल काफ़ी डर गए हैं। ओ नो, ये शेरनी तो बहुत पास में आ रही है। ओहो, किसान को कुछ करना होगा। किसान, तुम्हारे पास जो पिस्तल है उससे इन सबको गोली मारकर मार देना चाहिए, ताकि तुम घर आसानी से पहुंच जाओ। ओहो, चलो इसे गोली मार दो। ओ क्या बात है, मर गया। शेर भी मर गया। ओ भालू भी मर गया। क्या बात है किसान, तुम तो बड़े ही कमाल के निकले। क्या बात है। चलो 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 चलो, इस मरे हुए जानवरों को हमें कहीं ना कहीं ले जाना होगा। ये मरे हुए जानवर यहाँ पे पड़े रहेंगे तो बहुत ही गंदी बदबू आएगी। चलो चलो चलो, एक ट्रैक्टर में हम सबको रख देते हैं और इन्हें कहीं जंगल में जाकर छोड़ देंगे। क्या बात है, ये सिर्फ घायल हुए हैं। चलो चलो चलो, लेकिन ये काफ़ी बड़े जानवर है, इस ट्रैक्टर में नहीं आएंगे और ये बड़े ही खतरनाक जानवर है, इन्हें हमें जल्दी छोड़कर आना होगा। अगर ये होश में आ गए तो ये ट्रैक्टर वाले को ज़रूर से ज़रूर खा जाएंगे। अरे ये शेर को हम साइड में रखते हैं और पहले इन दोनों जानवरों को छोड़ कर आते हैं। चलो चलो बच्चों, इन्हें हम छोड़ कर आते हैं। तब तक आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। क्या बात है बच्चों। चलो इस शेर को हम साइड में करते हैं और इन मरे हुए जानवरों को हम इधर साइड में रख देते हैं। और नो, ये खरगोश और ये घोड़ा कितना प्यारा था, कितना प्यारा घोड़ा था ये। चलो चलो, अब किसान अपने घर चल पड़ा। क्या बात है, तुमने बहुत अच्छा काम किया, आज तो तुम बच गए, नहीं तो तुम्हें शेर और भालू खा जाता। क्या बात है। चलो चलो चलो, अब जल्दी से घर जाओ और घर जाके अपने बच्चों के साथ में खाना खाओ, नहीं तो आज तुम्हारी मौत पक्की थी। ये देखो किसान अपने घर आ गया। चलो चलो चलो, इसने जो अपने जानवरों के लिए खाना लेके आया है उसे हम उतार के एक साइड में रख देते हैं। और किसान, अब तुम अकेले मत जाना और कहीं भी जाओ तो अपनी पिस्तल साथ में लेकर जाना। चलो बच्चों, बाय।